Hi everyone, so this is Atrey here, and in this video I am going to review newly launched Swiss Beauty Matte Cat Lip Crayon. So they have a lot of shades. I don't even remember. I'm gonna mention बहुत सारे शेड्स में उन्होंने ये लॉन्च किया है. मेरे पास तीन ही शेड है क्योंकि ये थोड़े से एक्सपेंसिव है, ज़्यादा नहीं बट थोड़े से अराउंड 300 के. सो आई थॉट ऑफ पिकिंग 3 शेड्स फॉर माई सेल्फ एंड आपको एक अच्छे सा रिव्यू भी दे दूँगी. So yeah, if you're interested knowing about this lip crayon, keep on watching. So now let's talk about the packaging first. So this is what the crayon looks like. Now it comes in a pretty nice crayon packaging, very sturdy packaging, very luxurious packaging. I feel like you can see this feels super duper luxurious, and सब कुछ इसके अंदर लिखा हुआ है. They say this is matte cat lip crayon, and this is transfer proof, lightweight, enriched with jojoba oil and vitamin E. And इसमें जो MRP है वो भी लिखी है 299, and this is made in PRC. You get 4 years का shelf life, which is like enough I feel. And when you open this is what it looks like. इस तरीके से आप इसको twist up कर सकते हो. And let me show you the प्रोडक्ट. सो या इतना आप इसका प्रोडक्ट ले सकते हो. इसके अंदर ग्राम्स तो मेंशन नहीं किया हुआ, बट आई एम गोना मेंशन इट हियर कि कितने ग्राम्स आपको मिल जाते हैं. बट दिस इज़ लाइक इनफ टू यूज़ अप. एंड इसका जो टेक्सचर है दैट इज़ लाइक सुपर लाइट वेट एंड बहुत ही क्रीमी है, बहुत ही लाइट वेट है, बहुत ही सॉफ्ट है स्किन पे. नाउ आई हैव स्वॉच्ड 3 शेड्स ओवर हियर इफ़ यू कैन सी. सो 3 शेड्स लिए हैं मैंने इसके अंदर जो कि मेरे स्किन टोन को सूट करेगा. दे ऑल्सो हैड अ लॉट ऑफ न्यूड शेड्स बट मेरे को श्योर नहीं था. सो एक ही न्यूड शेड जो मुझे समझ आया वो मैंने पिक किया. वो है बार्न रेड, एक है मेरे पास पॉपी रूज एंड वन मोर कलर इज देयर. सो 3 कलर्स इन टोटल. सो लेट्स सी द स्वॉचेस एंड देन वी विल टॉक अबाउट मोर. सो गाइज एज यू हैव सीन इन द स्वॉचेस दैट ये वाला जो लिपस्टिक है इट डजेंट ट्रांसफर एट ऑल. दिस इज वाटर प्रूफ, ओके. एंड इफ यू नो डू लाइक दिस, थोड़ा सा ये स्मज होता है, थोड़ा सा यू कैन सी इट स्मजेस, बट इट इज़ सुपर लाइट वेट. इट इज़ नॉट हैवी. क्रेयॉन में भी ना बहुत हैवी फॉर्मूला आता है जैसे कि शुगर का लिप क्रेयॉन, बट दिस इज़ नॉट हैवी. आई डोंट फील एनीथिंग ऑन माई लिप्स. दिस इज़ हाइड्रेटिंग ऑल्सो. एंड ये 4 to 5 आवर्स ईजिली लास्ट कर जाएगा बिकॉज रिसेंटली आई वेंट टू देहरादून एंड अप्लाइड दिस लिप्स शेड. मेरा लिप कलर शेड भी यही था एंड आई टेस्टेड इट आउट. एंड 4-5 घंटे तक जब मैंने नहीं कुछ खाया था तब तक ये बिल्कुल था. खाने के बाद भी इट लीव्स अ वेरी नाइस स्टेन. इट डजेंट गो फ्रॉम हियर, जो कि बहुत लिपस्टिक्स में होता है. इट गोज़ फ्रॉम योर इनर रिम. तो ये इनर रिम से बिल्कुल नहीं हटता है. माई फेवरेट शेड हैज़ टू बी बार्न रेड. काफ़ी अच्छा शेड रेंज है इसके अंदर, यू कैन चेक इट आउट. और ये बिल्कुल ही लाइट वेट है. तो अगर आप बिगिनर हो, इफ यू आर लुकिंग फॉर अ गुड लिपस्टिक विच इज़ नॉट ड्राइंग, यू कैन डेफिनेटली गो फॉर दिस वन. एंड दिस पैकेजिंग रिमाइंड्स मी ऑफ जॉर्जी कॉस्मेटिक्स, और जो फेसेस कैनेडा का जो एक लिपस्टिक आता था ना वो भी इस तरीके का ही था. तो इनका जो फॉर्मुलेशन है ये भी बहुत हद तक सिमिलर है. दैट्स व्हाट आई फील. Also guys, one more thing I would like to tell you that I removed this lipstick with the help of Swiss Beauty Gentle eye and face मेकअप रिमूवर वाइप्स. ठीक है, तो मैंने इसमें मेकअप रिमूवर अलग से नहीं लिया था. उन वाइप्स के हेल्प से बहुत इजीली ये हट गया था. सो यू वॉन्ट बी नीडिंग अनदर मेकअप रिमूवर टू रिमूव दिस लिपस्टिक. दिस इज़ लाइक बहुत अच्छे से हट जाएगा अगर आप वाइप से भी हटा रहे हो तो. एंड लाइट वेट है, बिल्कुल नॉन ड्राइंग है.
तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा शेड रेंज, एंड यू कैन पिक वन फॉर योर सेल्फ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी, एंड डू सब्सक्राइब टू माई चैनल अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। आई विल सी यू गाइस इन माई नेक्स्ट वीडियो। टिल देन यू गाइस टेक केयर।